सर्दियों में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार से बचाव के लिए बाज़ार से नहीं बल्कि घर में केमिकल से पाक जोशांदा बनाएं। तो इसके लिए हमें चाहिए होगी सौंफ, दालचीनी स्टिक्स, लौंग, हरी इलायची, बही के दाने, मुलट्ठी, सपस्ता के बीज। ये सारी चीज़ें पैन में डाल के हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे और उसमें से मुलट्ठी निकाल के बाकी सारी चीज़ों को ग्राइंड कर लेंगे। मुलट्ठी को हवलदस्ते में अलग से कूट के इसमें शामिल कर देंगे। अनाब शामिल करेंगे, बनफशा के पत्ते शामिल कर देंगे। ये सारी हर्बल चीज़ें हैं जो पंसार की दुकान पे बहुत आराम से मिल जाएंगी। इसके अलावा अदरक पाउडर शामिल करेंगे और ये जोशांदा का प्रीमिक्स हमारा तैयार हो जाएगा। तैयार करने का तरीका क्या है, 3 कप पानी में ये जोशांदा का पाउडर गुड़ डाल के इतना पकाएंगे कि 3 कप पानी से 1 कप रह जाए और ये जोशांदा हमारा तैयार हो जाएगा। इसको किसी भी बॉटल में भर के आप सेव कर सकते हैं। कंप्लीट रेसिपी ऊपर दिए हुए लिंक पे मौजूद है या फिर हरीम्स किचन मेन्यू के यूट्यूब पेज